सो गाइस हमारा घर का डॉगी देख सकते हैं उस वाले रूम में है और हमने उसको उस साइड कर दिया। तो अभी ये डॉगी आने के लिए इधर कोशिश कर रहा है लेकिन आ नहीं सकता। इधर देखो, ये देखो कितना चतुर किस्म का डॉगी है, देख सकते हैं। ये देखो